विद आर के सैनी, सिंगर मुस्कान गंगापुरी एंड लोकेश कुमार। अच्छा हाँ जी। अरे अरे भाभी, क्या है देवर? मेरी बात सुनियो, भगवान कसम बहुत बड़ा दुख पाई रहा हूं मैं। सुनाई दे का दुख पा रहे? ये तेरी बहना नाने, हाँ। वो भगवान कसम मेरे दिल को समाई गई। अच्छा हाँ, सही बता दे। सुन ले। सुनाई दे। छुट्टी ला जा कोलंबो, काटी ले जाके नैना। छुट्टी ला जा कोलंबो, काटी ले जाके नैना। अच्छा हाँ, और मजनू? और सुनियो मेरी भाभी, सुनाई दे देवर। खाना दे मेरी भाभी, मालूक तेरी बहना। छुट्टी ला जा कोलंबो, काटी ले जाके नैना। बच के रहियो बिजली मेरे कहना। अरे भगवान कसम मैं तब लट गवा के नैनन पे। चल मत जा जो बिजली से।
मजनू देवर